الحمدللہ جی، آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے ساتواں جز جو ہے وہ اس کی تلاوت سنی ہے، تو اسی کا ایک حصہ ہے جس کو آج انشاءاللہ ہم لوگ کور کریں گے، سورہ الانعام میں سے. اور سورہ الانعام کی آیت نمبر 32 ہے، جس میں اللہ رب العزت ایک بڑا ہی بنیادی تصور جو ہے وہ ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں، جو کہ ہمارے ورلڈ ویو کو، ہمارے نظریے کو صحیح الائنمنٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وما الحیات الدنیا الا لعب ولہو ولدار الآخرۃ خیر للذین یتقون افلا تعقلون. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ یقیناً جو دنیا کی زندگی ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے سوائے کھیل تماشے کے، اور جو آخرت کا گھر ہے لیکن وہ بہترین ہے ان کے لیے جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں. تو کیا اب تم سوچو گے نہیں، غور نہیں کرو گے اس بات پر؟ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ اس آیت پر غور کرنے کی دعوت دے رہے ہیں کہ آپ اس پر غور کریں. اور ہمارے علماء یہی کہتے ہیں کہ جہاں پہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی چیز کے بارے میں ایمفسس کریٹ کریں یا کوئی سوال پوچھیں جو کہ ایک ریٹوریکل کویسچن ہو، تو آپ کو چاہیے کہ آپ قرآن کے ساتھ انگیج کریں، آپ اس ٹائم کو لیں اس سوال پر غور و فکر کرنے کے لیے. اب اللہ تعالیٰ اس آیت میں نا خاص طور پہ فرما رہے ہیں کہ کیا تم اب غور نہیں کرو گے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ وہ آیت ہے جہاں پہ غور کرنا بنتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ذرا مقابلہ تو کرو کہ دنیا کی زندگی کیا ہے اور آخرت کی زندگی کیا ہے، اور پھر یہ دیکھو تمہاری ترجیحات میں کیا ہے. اب ذرا اندازہ لگائیں کہ ہم لوگ ایک عام جو ہماری زندگی ہوتی ہے اس میں ہماری جو لائف سائیکل ہے وہ یہ ہے کہ بچہ ایک گھر میں پیدا ہوتا ہے، اس کے بعد وہاں پہ وہ ماں باپ کی جو ہے نا پرورش میں آتا ہے، اس کے بعد کچھ ہی عرصے کے بعد وہ اسکول چلا جاتا ہے، اسکول جاتا ہے اس کے بعد وہ کالج جاتا ہے، کالج کے بعد یونیورسٹی جاتا ہے، یونیورسٹی کے بعد اب وہ اپنے جاب یا کریئر کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے. تو اگر کسی یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سے یا کالج اسٹوڈنٹ سے پوچھا جائے کہ آپ یہ علم کیوں حاصل کر رہے ہیں، تو اس کا جواب شاید ہی یہ ہو کہ جی میں علم کا باقاعدہ طور پر طالب علم ہوں، میں علم کا طلبگار ہوں، میں روز اٹھتا ہوں تو میرے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ میں علم سیکھوں اور اپنے دل و دماغ کو اس علم کے نور سے بھر دوں. یہ شاید ہی کوئی کہے گا، اگر کہے گا تو میرا سلام ہے اس کو. لیکن عام طور پہ وہ کہے گا کہ جی میں نے اس لیے علم سیکھنا ہے کیونکہ مجھے کیا چاہیے، نوٹ چاہیے. نوٹ کیوں چاہیے؟ کیونکہ یہ علم جو ہے اس علم سے میں جاب ملے گی، جاب ملے گی تو پھر، کیونکہ اس علم کے ذریعے میں ایک بڑا آدمی بن جاؤں گا، جب بڑا آدمی بن جاؤں گا تو بڑے نوٹ بھی آئیں گے، چھوٹا آدمی پڑھوں گا تو چھوٹے نوٹ آئیں گے. تو میں بڑے نوٹ کمانا چاہتا ہوں اور اس کے بعد میں اپنا کوئی بزنس کر لوں گا، مے بی اگر مجھے تھوڑی سی گٹس زیادہ ہوئے تو میں جو ہے نا بزنس فیلڈ میں چلا جاؤں گا. اور اس کے بعد کیا کروں گا، اس کے بعد میں پیسے جب ہوں گے تو ان پیسوں کے ساتھ میں شادی کر لوں گا، شادی کروں گا تو پھر بچے بھی ہوں گے، بچے ہوں گے تو پھر میں ان کو اسکول میں ڈالوں گا، پھر وہ بھی کالج جائیں گے، وہ بھی یونیورسٹی جائیں گے، انہوں نے بھی نوٹ چھاپنے ہوں گے، اس کے بعد پھر وہ دوبارہ سے اس ریٹ ریس میں لگ جائیں گے. تو اس کو جو ہے نا وہ باقاعدہ طور پر ریٹ ریس ہی کہتے ہیں. جب لوگ آپس میں، انگلش کا ایک محاورہ ہے کیپنگ اپ ود دا جونزز، آپ اپنے ہمسائے کے ساتھ کمپٹیشن میں لگ جاتے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ جو دنیا کی کمپٹیشن ہے نا یہ تمہارے ساتھ لگی رہے گی جب تک کہ تم اپنی قبروں میں نہیں اتر جاتے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی آپ نے فرمایا کہ اگر ابن آدم کو سونے کا پہاڑ بھی دو گے تو وہ دوسرے کی تمنا کرے گا، اور کوئی بھی چیز اس کا پیٹ نہیں بھر سکتی سوائے موت کے. یعنی یہ موت ہوگی تو قبر کی مٹی اس کے منہ میں پڑے گی تو وہ اس کا پیٹ بھرے گی، ادروائز اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا. تو یہ جو ریٹ ریس ہے نا جس میں ہم لگ جاتے ہیں، آپس میں کمپٹیشن لگا ہوا ہے، یعنی ہمیں تو کہا گیا سابقو الی مغفرت من ربکم، یعنی آپس میں ریس لگانی ہے تو پھر اللہ کی مغفرت کے لیے ریس لگاؤ، جنت کے لیے ریس لگاؤ، اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے ہیں. لیکن ہماری ریس جو ہے وہ کہاں لگی ہوئی ہے، دنیا کے معاملات میں. تو ایک امیرکن آتھر ہیں وہ کہتی ہیں کہ دا پرابلم ود دا ریٹ ریس از دیٹ ایون اف یو ون یو آر اسٹل اے ریٹ. یہ ریٹ ریس ایسی ہے آپ جیت بھی جائیں گے تو پھر بھی آپ کیا ہیں، آپ ایک ادنا سے چوہی ہیں اور تو کچھ بھی نہیں آپ، کیونکہ آپ کا کوئی ہائر گول ہی نہیں ہے، کوئی ہائر ایمبیشن ہی نہیں ہے آپ کا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس آیت پر غور کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو دنیا کی زندگی تو کھیل تماشا ہے، یہ کھیل تماشا بھی ختم ہو جائے گا. بہت بھی آپ کا تیر مار لیا آپ نے تو 100 سال، ورنہ یہ بھی اس میں بھی مبالغہ آرائی ہو رہی ہے، یہ بھی ایگزیجریشن ہے. 100 سال تک بھی آپ اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں 100 سال تک بھی کم ہی لوگ پہنچتے ہیں. تو ایوریج لائف ایکسپیکٹنسی آپ کے سامنے ہے. تو یہ اس 4 دن کی زندگی کے پیچھے، اس 4 دن کی عیاشی کے پیچھے اپنی آخرت کو لات مارو گے. اور آخرت کیا ہے؟ آخرت ہمیشہ کی زندگی ہے، ایٹرنل ہے، ایبسلوٹ ہے، انفینٹ ہے. قرآن کی زبان میں کہا جاتا ہے خالدین فیہا ابدا، وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے.
तो इस चार दिन के चस्के के पीछे आखिरत को लात कैसे मार रहे हो? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यहाँ गौर करो और तदब्बर करो और अकल करो कि तुम कर क्या रहे हो इस दुनिया में, कि तुम्हारी कहीं प्रायोरिटीज़ जो हैं वो ऊपर नीचे तो नहीं हो गई? क्या तुम इस रैट रेस में इतने ज़्यादा इन्वॉल्व तो नहीं हो गए कि तुम अपना असल मकसद भूल गए हो? तो हमें भी ना आज इंशाल्लाह गौर करना है कि हम खुद किस ट्रैक पे चले हुए हैं। अल्लाह सुब्हान तआला एक और जगह फरमाते हैं कि एक इंसान जो ना फ़ैन तज़हबून, अल्लाह ताला कुरान में ये भी एक जगह पे रिटोरिकल क्वेश्चन आता है कि फिर तुम कहाँ जा रहे हो? अब ये भी जब सवाल आता है ना तो आपको रुक जाना चाहिए कि अल्लाह ताला सवाल पूछ रहे हैं आपसे कि अच्छा तो तुम कहाँ जा रहे हो, वो ज़रा डायरेक्ट सवाल है। यहाँ पर तो कहा जा रहा है क्या तुम अकल नहीं करते, क्या तुम सोचते नहीं हो, ये ज़रा जनरल है। लेकिन डायरेक्टली जब अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि फ़ैन तज़हबून, तो फिर तुम किधर जा रहे हो? अब इंसान खुद सोचे मैं कहाँ जा रहा हूँ, एक तो ये कि मैं ज़िंदगी में कहाँ जा रहा हूँ, मैं कहता हूँ जी मैं अभी पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं अभी इसके बाद ग्रेजुएट करूँगा, उसके बाद जॉब करूँगा, तो मैं तो इधर जा रहा हूँ। या फिर इंसान कहता है कि नहीं, अगर आप मुझसे वैसे रियलिस्टिकली पूछें तो मैं तो अपनी मौत की तरफ जा रहा हूँ, हर आने वाला दिन जो है मुझे मेरी मौत से करीब कर रहा है, हर आने वाला दिन मुझे क़यामत के दिन से करीब कर रहा है। और आप समझ लें कि हम सारे के सारे एक ऐसे एस्केलेटर के ऊपर हैं, एस्केलेटर समझते हैं ना क्या होता है, वो जिन सीढ़ियों के ऊपर आप बस खड़े हो जाते हैं और वो ऑटोमेटिकली आपको ऊपर ले जाती है, या किसी एयरपोर्ट में आप जाते हैं तो वो बैगेज काउंटर होता है ना, जहाँ पे वो एक बेल्ट होती है, बेल्ट चल रही होती है बस। तो अगर आप किसी एस्केलेटर पे चढ़ जाएं या किसी इस तरह की बेल्ट पे बैठ जाएं तो ये आपको बस आगे ही लेके जाती है, इसका रिवर्स नहीं होता। तो हम सारे के सारे समझ लें कि एक एस्केलेटर के ऊपर खड़े हुए हैं और वो ऊपर की तरफ जा रहा है, किधर जा रहा है, वो हमारी मौत की तरफ जा रहा है, रिवर्स नहीं है, जो वक्त गुजर गया वो वापस नहीं आ सकता। अब हम अपनी मौत से करीब हो सकते हैं, दूर नहीं हो सकते हर आने वाले दिन में। तो अल्लाह ताला जब फरमाते हैं फ़ैन तज़हबून, तो तू बता तू किधर जा रहा है, तो फिर इंसान गौर व फिक्र करे और फिर जवाब दे कि या अल्लाह मैं तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आना तो मैंने तेरे पास ही है। तो फिर एक और सवाल पैदा होता है कि जब आना तूने तेरे अल्लाह के पास है, तूने आना अपने रब के पास है, तो फिर बता कोई तैयारी शारी भी की हुई है कि कोई नहीं की हुई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आता है कि जो शख्स अल्लाह ताला से मिलना चाहता है अल्लाह भी उसे मिलना चाहता है, और जो अल्लाह से नहीं मिलना चाहता अल्लाह भी उसे नहीं मिलना चाहता। यानी कि जो अल्लाह से वही मिलना चाहेगा जिसको पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी ताहद इस्तेतात कोशिश कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, अच्छे अमाल कर रहा हूँ, अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि मेरी कोई ऐसी नाफरमानियाँ ना करूँ अल्लाह ताला की ज़ात से, और वही होगा जो अल्लाह से मिलना चाहता है। और जो अल्लाह की नाफरमानियों पर तुला हुआ है वो क्यों अल्लाह से मिलना चाहेगा? वो तो भाग रहा होता है और वो कहते हैं मुझे और मोहलत दें, और मोहलत दें। वो तो मरना नहीं चाह रहा था, वो तो शायद ख्वाहिश करता होगा मेरी ज़िंदगी में भी 1000 साल और लग जाएं। तो यहाँ पे ना ये लम्हा फिक्री है हम सब के लिए कि जब अल्लाह ताला फरमाते हैं अफला ताकिलून, कि क्या तुम अकल नहीं करते कि वाकई में ये दुनिया और आखिरत के बीच में कभी तुमने मुआजना किया, कंपेरिजन किया? सैयदना अली जो है वो इस दुनिया की ज़िंदगी के बारे में कहा करते थे कि ये दुनिया जो है ये एक सांप की मानंद है, एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा सांप, देखने में इंतहाई खूबसूरत। अगर किसी को पता ना हो ना सांप के बारे में तो देखने में तो बड़ा प्यारा लग रहा होता है, उसके ऊपर जो टेक्सचर्स हैं, जो कलर्स हैं, बड़े प्यारे हैं। और अगर आप उसको पकड़ भी लेंगे तो पकड़ने में भी वो टच में भी सॉफ्ट है, लगता है कि चीज़ भी बड़ी सॉफ्ट सी नरम सी चीज़ है, लेकिन वही सांप आपको डस जाएगा और आपकी मौत का बायस बन सकता है। तो वो फरमाते हैं दुनिया भी ऐसी है, दुनिया को अगर अपने दूर दूर से रखोगे ना तो तुम्हारे साथ ठीक रहेगी, लेकिन अगर तुम अब दुनिया को अपने इर्द गिर्द लपेट लोगे ना तो यही तुम्हारी मौत का सबब बन जाएगी और यही तुम्हें ले डूबेगी। तो इसलिए दुनिया के साथ एक कॉशियस रिलेशनशिप होना चाहिए। रिलेशनशिप तो आपका होगा, बहरहाल आप दुनिया में आ गए, दुनिया के साथ कोई ना कोई रिलेशनशिप तो होगा आपका, लेकिन बड़ा केयरफुल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही दुनिया के अंदर गुम हो जाए बंदा और अपने असल मकसद को भूल बैठे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने फरमाया कि दुनिया में ऐसे रहो जैसे कि एक मुसाफिर होता है, वो मुसाफिर जो एक सफ़र पे निकला हुआ है और एक दरख्त के साए तले जाके बैठ जाता है और फिर अपना सफ़र जारी रखता है। अब एक मुसाफिर जो है उसको दरख्त के साए में क्या चाहिए होता है? अब इमेजिन करें एक लंबा सफ़र, आजकल हम वैसे दरख्त के साए तले तो कम रुकते हैं, लेकिन यहाँ से अगर आप लाहौर जा रहे हैं तो भेरा में स्टॉप ज़रूर होगा आपका। तो भेरा में स्टॉप क्यों होगा, या कलर कहार में स्टॉप क्यों होगा, या चक्री में स्टॉप क्यों होगा? इसलिए होगा कि जी आप कहते हैं जी मैंने वॉशरूम यूज़ करना था, पहली बात। या आप कहते हो जी भूख लगी थी, कुछ खाने का मूड हो रहा था, प्यास लगी थी, चाय पीने का दिल चाह रहा था। या आप कहेंगे कि जी मैं एक्चुअली मुझे नींद बहुत आ रही थी, रात को मैं कम सोया था, मैंने कहा थोड़ी देर गाड़ी में लेट जाते हैं, थोड़ी देर के लिए 15 मिनट के लिए सो जाता हूँ, उसके बाद दोबारा सफ़र जारी रखता हूँ।
तो ये कोई तीन चार काम ही है जिसके लिए इंसान रुकता है, वरना रुकने का कोई तुक समझ नहीं आती। क्योंकि आपकी मंजिल भेरा नहीं था, आपकी मंजिल ये बीच वाला स्टॉप नहीं था, आपकी मंजिल क्या है, लाहौर है, जाना आपने उधर है, ये तो बीच में वैसे ही थोड़ी देर के लिए स्टॉप आया। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम दुनिया में भी बिल्कुल ऐसे ही आए हो, दुनिया तुम्हारी मंजिल नहीं है, दुनिया में सिर्फ तुम्हारा थोड़ी देर का क़याम व ताम है, उसके बाद जाना तुमने अपने असल घर में जो कि इंशाअल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में होगा। और हदीस में आता है कि मोमिनीन जो है वो अपने जन्नत के घर का पता अपने इस घर से ज्यादा अच्छी तरह जानते होंगे। आप सबको अपने घर का पता तो होगा कि आपका घर कहाँ पे है, आपको उसके लिए गूगल मैप्स की जरूरत पेश नहीं आएगी। बिल्कुल इसी तरह से जब अल्लाह ताला हम सबको इंशाअल्लाह जन्नत नसीब करेगा तो हमें जन्नत में अपने घर का पता किसी से गूगल मैप्स पे पूछने की जरूरत नहीं है, या किसी राह चलते से पूछा हाँ जी वो किधर है, मतलब मेरा घर फलां गली नंबर मकान नंबर महल नंबर, वो किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली आपको पता होगा। यहां से अल्लाह ताला हिदायत दे हम लोगों को सारों को जो गलत पते दूसरों को बताते हैं। ये पाकिस्तान का ना कौमी मशगल है और मैं अक्सर शिकार हुआ हूँ इसका। तो वो तो अच्छा हुआ गूगल मैप से याद हो गया तो अब पूछने की जरूरत पेश नहीं आती, लेकिन लोग जो हैं वो पता ज़रूर बताएंगे चाहे गलत ही बता दें। तो वहाँ पे किसी से पूछने की जरूरत आपको पेश नहीं आएगी, आप ऑटोमेटिकली अपनी जगह पे पहुँच जाएंगे। तो दुनिया में फिर आप क्या लेने के लिए आएँ, ये दुनिया एक मुसाफिर खाना है। आप यहाँ पे सिर्फ इसलिए आए हैं कि आपने यहाँ पे नेकियाँ इकट्ठी करनी है, नेकियाँ इकट्ठी करनी है, अल्लाह ताला की इबादत करनी है, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह की बंदगी करनी है और मर जाना है। और मरने के बाद जो आपने यहाँ किया होगा जैसा करोगे वैसा भरोगे, एज यू सो सो शैल यू रीप। तो क्या मिलेगा आपको वहां पे, जैसा कि इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के ऊपर गुमान करने के बारे में, कि एक हदीस में आता ना कि अल्लाह वैसा ही है जैसा आप अल्लाह के बारे में गुमान करेंगे। तो बाज़ लोग कहते हैं कि जी हम तो अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान ही करते हैं, चाहे हम जितने मर्जी गुनाहगार हो जाएं अल्लाह हमें माफ़ करके अलफिरदौस में डाल देगा। इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये एक इंतहा दर्जे का बेवकूफ़ इंसान है, क्योंकि बेवकूफ़ों की डेफिनेशन में वो कहते हैं एक बेवकूफ़ वो होता है जो सेब के बीज बोता है और उम्मीद करता है कि कल को यहाँ से माल्टे निकलेंगे, उनका ये एक बेवकूफ़ आदमी है। कहते हैं दूसरे नंबर पे बेवकूफ़ वो है जो शादी नहीं करता, कोई रिश्ता नहीं उसका किसी के साथ, लेकिन उम्मीद करता है कि अगले साल मेरे 5-6 बच्चे हो जाएंगे। कहते हैं ये उससे भी बड़ा बेवकूफ़ और जाहिल है। और कहते हैं सबसे बड़ा बेवकूफ़ वो है जो अल्लाह की नाफरमानियाँ कर रहा है दुनिया में और जन्नत की उम्मीदें लगा के बैठा हुआ है, दुनिया में अल्लाह की नाफरमानी के बीज बो रहा है और उम्मीद कर रहा है कि जो फसल काटूंगा वो अलफिरदौस में होगी। तो अल्लाह पे अच्छा गुमान इंसान तब करता है जब उसके पल्ले कुछ हो, जब उसने कुछ किया हो। मिसाल के तौर पे आप में से जो लोग स्टूडेंट्स हैं, कभी ऐसा होता है कि पेपर की तैयारी ना किया और टीचर पे गुमान करना शुरू कर दें कि इंशाल्लाह पेपर बड़ा ईजी आएगा। पेपर में 10 चैप्टर आने थे, आपको एक भी नहीं आता, और आप टीचर पर अच्छा गुमान करें कि इंशाल्लाह ताला मेरे पूरे नंबर आएंगे, ये बेवकूफ़ी की अलामत है। क्योंकि अगर आप तैयारी करते जितनी आपकी इस्तात है अपने इस्तात के मुताबिक तैयारी करें, उसके बाद यानी जो ना टीचर पे गुमान करें कि इंशाल्लाह उम्मीद है कि मैंने जितना करना था मैंने कर लिया, अब उम्मीद है कि टीचर पेपर भी ज़रा इजी सा दे देगा तो नंबर शंबर आ जाएंगे, लेकिन बगैर तैयारी के गुमान करना ये बेवकूफ़ी है। तो इसलिए अपने तौर पे कोशिश आपने ज़रूर करनी है। इस मुसाफिर खाने में जब आप आ गए हैं तो यहाँ पर आपने क्या करना है, नेकियाँ समेटनी है जितनी हो सके, जितनी आपका बस है, जितनी आपकी इस्तात है, दुनिया को साथ लेकर चलना है, समेटनी आपने नेकियाँ। भाई रहना तो दुनिया में ही है ना, तो वो तो करना पड़ेगा आपको, रहना आपने इसी दुनिया में, लेकिन यहाँ पे दुनिया से मोहब्बत में दुनिया के उसके अंदर गुम नहीं हो जाना, समेटने आप नेकियाँ ही आए, चाहे वो आपके वालिदैन के साथ अच्छा सलूक हो, चाहे वो आपके अजीज़ व अकारिब के साथ अच्छा सलूक हो, चाहे वो अल्लाह ताला की बताई हुई इबादत करनी हो, चाहे वो दूसरों के साथ आपके मामलात हों, चाहे वो आपका हलाल रिज़्क कमाने का जरिया हो, सारी चीज़ों को हमने मेक श्योर करना है कि मेरी जितनी भी स्ट्रीम्स हैं वो ग्रीन है, मतलब मैं हर स्ट्रीम जो है वो मेरी पाक है, मैं अल्लाह की किसी चीज़ में भी नाफरमानी नहीं कर रहा। अगर छोटी मोटी हो भी रही है तो उसके ऊपर तौबा करना, इस्तगफार करना, ताकि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। तो असल में हम दुनिया में ये लेने के लिए आए हैं। लेकिन कोई ऐसा बंदा कभी सुना है आपने कि यहाँ से लाहौर के लिए गया हो और भेरा में जब स्टॉप किया हो तो सोचा हो कि मैं यहीं पर घर बना लेता हूँ और भेरा में अपना घर बना के वहीं पर हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करने लगा, ऐसा कभी हुआ है? आप कहेंगे बेवकूफ़ आदमी, जाना लाहौर था, बीच में रुक के अपना घर बना दिया, तामीर करके उधर ही सेटल हो गया, उधर ही सेटल हो गया, वहीं पे किसी से शादी कर ली, उधर ही बच्चे हो गए और ज़िंदगी गुजारना शुरू हो गया, ये कोई पागल ही कर रहा होगा।
जिसकी मंजिल लाहौर थी वो बीच में कहाँ रुका हुआ है? तो भाई हमारी मंजिल दुनिया तो है ही नहीं, किसी सूरत में दुनिया नहीं है, हमारी मंजिल अगला जहान है, वो हमेशा की जिंदगी है जहाँ पे हर आने वाला दिन पिछले से बेहतर होगा अगर आप जन्नत में हैं तो। और अल्लाह माफ करे अगर बंदा जहन्नम में पहुंच गया तो हर आने वाला दिन पिछले से भी बदतर होगा। अल्लाह ताला हम सबको अजाब जहन्नम से बचाए। बड़े सख्त बात है ये कि एक इंसान जो है वो दुनिया के चस्के के पीछे अपनी आखिरत को लात मार दे, डजंट मेक एनी सेंस। तो हमें कहा गया कि तुम एक मुसाफिर की तरह हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जहाँ पे आपने फरमाया कि ये दुनिया जो है ये मलऊन है, ये दुनिया जो है ये कर्स्ड है, इस दुनिया के ऊपर लानत हुई है अल्लाह ताला की, और जो कुछ इसमें है उस पर लानत हुई है। अब ये बताया जा रहा है कि दुनिया जिसके पीछे हम लोग भाग रहे हैं, हम लोग दौड़ रहे हैं, वो अल्लाह ताला यानी अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं वो मलऊन है, लानत हुई है इस दुनिया पर, कोई खैर नहीं है इसमें। यानी इस दुनिया में हर चीज़ के ऊपर लानत हुई है सिवाय जिक्रुल्लाह, अल्लाह के जिक्र के, और जो चीज़ भी अल्लाह के जिक्र के साथ मुंसलिक है वो भी इससे बरी है, इससे बाहर निकली हुई है, उस लानत से बाहर है। और दीन का तालिब इल्म, दीन को सीखने वाला और दीन का आलिम जो दीन सिखा रहा होता है, इसके अलावा सब कुछ ही कर्स्ड है इसमें, यानी उसमें खैर नहीं है, खैर से डिवॉइड है। तो अगर आप इनमें से किसी चीज़ के साथ जुड़े हुए हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी ज़िंदगी सेट है, दुनिया भी सेट होगी, आखिरत भी सेट होगी। रब्बाना आतिना फी दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, अब आप सेट हैं क्योंकि आप किसी खैर के साथ मुंसलिक हैं। लेकिन एक इंसान बिल्कुल ही जो है ना वो दुनियादारी कर रहा है और ना वो अल्लाह के जिक्र से कनेक्टेड है, ना वो अल्लाह से कनेक्टेड है, ना वो इल्म सीखने सिखाने से कनेक्टेड, तो फिर क्या खैर है उसकी ज़िंदगी में? कुछ भी नहीं, इसी तरह जानवरों की तरह मर जाएगा, जानवरों की तरह जिंदा हुआ, जानवरों की तरह मर गया, तो क्या कमाल कर दिया उसने। तो यहाँ पे हमारे लिए गौर करने वाली बात है कि हम लोग अगर देखें, अब आप लोग यहाँ पे आते हैं, आप लोग भी तो सीखने सिखाने के अमल के साथ मुंसलिक हो गए। और दूसरी बात ये, हम नमाज़ तरावी के लिए यहाँ पे आते हैं, वो अल्लाह का जिक्र है, अकीम सलात अल ज़िक्री, नमाज कायम करो मेरे जिक्र के लिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं। तो नमाज खुद एक जिक्र है अल्लाह का, तो जो इसके साथ मुंसलिक रहेगा वो खैर के रास्ते पर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है तिर्मिज़ी की, जहाँ पर आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के नज़दीक इस दुनिया की हैसियत एक मच्छर के पर जितनी है या उससे भी कम। अब मच्छर आपने देखा ही होगा, मच्छर का एक पर भी देखा होगा आपने, दो पर नहीं कहे एक पर का, अल्लाह के नज़दीक इस पूरी दुनिया की हैसियत, इस दुनिया जो कुछ भी अंबानी के पास है वो भी उसमें शामिल है, बुर्जुल अरब भी उसमें शामिल है, बुर्जुल खलीफा उसमें शामिल है, लास वेगस उसमें शामिल है, लंदन, न्यूयॉर्क, पेरिस, जो कुछ भी 5-स्टार रिजॉर्ट्स हैं, 7-स्टार रिजॉर्ट्स हैं, होटल्स हैं, सोने और चांदी के माइंस हैं, और हीरे जवाहरात हैं, और लैम्बोर्गिनी और फरारी के शोरूम्स हैं, ये सब कुछ मिल मिला के अल्लाह के नज़दीक ये सारी दुनिया जो है ना उसकी हैसियत क्या है, एक मच्छर के पर जितनी भी नहीं। दो पर होते तो चलो मच्छर कम से कम उड़ लेता, एक पर से क्या करेगा वो, तो कहा मच्छर के एक पर बराबर भी नहीं है, और अगर पर बराबर होती तो अल्लाह किसी काफिर को पानी भी ना देता। लेकिन काफिरों को पानी के अलावा भी बहुत कुछ मिल रहा है, इसका मतलब है अल्लाह के नज़दीक इसकी वैल्यू ही नहीं है। जिसको हम भाग रहे ना जिसके पीछे हम दीवाने हुए हैं, अल्लाह के नज़दीक क्या है वो कुछ भी नहीं है, वो मच्छर का पर भी नहीं। अब हैरत की बात नहीं है कि अगर आप मिसाल के तौर पे, एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, हालांकि अल्लाह के लिए कोई मिसाल नहीं है, ले सके मिसली शही, आप अगर एक बंदा है यहाँ बाहर बैठा हुआ है मिसाल के तौर पर, आप यहाँ पर इस मार्की के अंदर बुफे खा रहे थे, बुफे अफ्तार आपका हो रहा था यहाँ पर, और उसमें तरह तरह के खाने थे और ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें थी, और आप क्या करते हो, बाहर एक बंदा बैठा है उसको आप एक हड्डी देते हो, छोटी सी हड्डी ऐसे पहन देते हो, और वो उस हड्डी के पीछे दीवाना हो जाता है कि वाह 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 मुझे क्या मिल गया, खजाने मिल गए, और छलांगे मारना शुरू कर देता है, तो आपके जहन में क्या आएगा कि ये बंदा दिमागी तवाज़ुन ठीक है या नहीं ठीक है इसका? आप तो ये कहना ये पागल आदमी है भाई, मैंने इसको अंदर अंदर क्या डिनर लगा हुआ था, इसको मैंने हड्डी दी है, हड्डी के ऊपर पागल हो गया। तो अब अल्लाह सुब्हान तआला देख रहे हैं कि अल्लाह का बंदा जो है वो इस दुनिया के पीछे पागल हो रहा है, एक बंदा जिसके पास हड्डी है उसको देख के इंप्रेस हो रहा है, हालांकि अल्लाह के पास क्या है, असल खजाने तो अल्लाह के पास पड़े हुए हैं जो कि जन्नत में अल्लाह ताला देगा। तो इसलिए दुनिया के अंदर आपने रहना है, ये मुसाफिर खाना है, यहाँ से जो बेसिक बेसिक चीज़ें लेनी है वो लें और निकलें यहाँ से, यहाँ पर ज़्यादा दिल लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ये दुनिया जो है इसका और आखिरत का अगर मुकाबला किया जाए तो वो ऐसे है कि जैसे एक
सुई को लिया जाए और समुद्र में डुबो दिया जाए और बाहर निकाला जाए, और जो उस सुई के ऊपर कोई कतरा लगा होगा, बस वो समझ लो कि जो जो दुनिया की ऐशो इशरत है वो छोटा सा कतरा है, और पूरा जो समुंदर है वो है जो अल्लाह ताला ने अपने पास रखा हुआ है। एक और हदीस में आता है कि अगर तमाम इंस और जिन अल्लाह ताला से जो मांगना चाहें वो मांग लें, तमाम इंस और जिन जो अल्लाह से मांगना चाहें वो मांग लें, तो अल्लाह के खजाने में राई बराबर भी कमी नहीं आएगी। तमाम इंसान और जिन अल्लाह से वो सब कुछ मांगें जो वो चाहते हैं। अब आप सोचें, मैं अगर आपसे कहता हूँ कि आप लोग क्या चाहते हैं, आप ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स लिख दें उसमें, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स वर्थ आइटम्स भी उसमें डाल दें, हर बंदा अपने हिसाब से मार्क जकरबर्ग को भी टाप रहा है और बिल गेट्स को भी टाप रहा है, इलॉन मस्क को भी टाप रहा है, ठीक है, और कह रहा है कि जी मैं, मेरा तो बिजनेस वो होगा जिसमें इलॉन मस्क मेरा चपरासी होगा और मार्क जकरबर्ग मुझे सुबह सुबह चाय बना के दिया करेगा, मैं तो इनको सैलरी दूंगा, 300 बिलियन डॉलर्स तो मेरी सैलरी होगी जो मैं अपने खानसामों को दूंगा, मैं तो ये बिजनेस कर रहा हूँ। तो अल्लाह ताला के खजानों में ना राई बराबर भी कमी नहीं आती। अगर तमाम इंसान और तमाम जिन वो सब कुछ मांगे जो वो चाहते हैं, तो रही ये बात कि आप दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, दुनिया के पीछे दीवाने हुए हैं, पागल हुए हैं, और अल्लाह ताला के पास जो खजाने हैं उनमें कमी कोई नहीं है। तो हमारी ना प्रायोरिटीज़ ऊपर हो चुकी हैं, इसीलिए अल्लाह फरमा रहे हैं अफला ताकिलू, तुम अकल नहीं करते हो, किधर जा रहे हो, क्या कर रहे हो। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं सूरह अल आला में, बल तो सिरून अल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुन व अबका, लेकिन फिर भी तुम दुनिया की ज़िंदगी चाहते हो, हालांकि आखिरत जो है वो खैरुन व अबका, वो खैरन बेहतर भी है और अबका ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी है। यानी कोई भी चीज़ की अगर आपने बात करनी हो ना कि अच्छी है या बुरी है, तो दो ही एतबार से वो अच्छी या बुरी हो सकती है, या तो वो, यानी मैं दुनियावी एतबार से बात कर रहा हूँ, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम दुनियावी एतबार से भी कंपेरिजन नहीं कर सकते दुनिया और आखिरत का, कि दुनिया यानी हम कहते हैं या तो वो चीज़ क्वालिटी में ज़्यादा अच्छी हो या क्वांटिटी में ज़्यादा हो, तभी वो दुनियावी एतबार से बेहतर होगी। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास 100 रुपए हैं और आपके घर के सामने 2 समोसे वाले हैं, एक समोसे वाला वो है जो छोटे समोसे बनाता है, और लेट्स से फॉर द सेक ऑफ इजी मैथमेटिक्स वो 10 रुपए का एक समोसा बेचता है, तो 100 रुपए में 10 आपके छोटे समोसे आ जाते हैं। साथ ही एक और समोसे वाला है, वो जो है वो 100 रुपए के 2 समोसे बेचता है, लेकिन बड़े साइज़ के समोसे हैं जिसके साथ वो एक्स्ट्रा चने और चटनी और क्या कुछ साथ आता है। अब हो सकता है कि आप किसी दिन आपका मूड हो, आपने कहा चलो मैंने दोस्तों को कुछ खिलाना है, तो ऐसे करते हैं यार 200 रुपए के ना 20 समोसे ले लेते हैं और इन सारों को बांट देते हैं, क्योंकि आज मेरे पास इतने पैसे नहीं है, 2 सारे आ रहे, तो यार ये 200 रुपए के ये वाले समोसे 20 आ जाएंगे, ये इनमें बांट देते हैं तो इससे काम चल जाएगा। और कभी कभार ऐसा होता है कि बारिश का मौसम होता है और आपका कोई बेस्ट फ्रेंड आ रहा होता है, तो आप कहते हो यार नहीं यार आज वो 100 रुपए वाले ना 2 ही खाने हैं, तो उसके लिए क्योंकि मौसम भी ऐसा हुआ हुआ है और जो है ना बहुत अरसा हो गया ये खाया नहीं यार, बड़ा टाइम हो गया। तो कभी कभार आप ऐसा होता है कि क्वालिटी को प्रेफर करते हो, कभी आप क्वान्टिटी को प्रेफर करते हो। अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं बल तो सिरून अल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुन व अबका, क्या अजीब बात है कि तुम दुनिया की ज़िंदगी को पसंद कर रहे हो हालांकि आखिरत की ज़िंदगी क्वालिटी में भी ज़्यादा अच्छी है और क्वांटिटी में भी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप एप्पल्स टू एप्पल्स कंपेयर करो, अगर आप क्वालिटी कंपेयर करो, तो आखिरत बहुत ऊपर और दुनिया का तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है उसके साथ। जो हाई क्वालिटी लग्जरी आपको उधर मिल रही है वो तो है ही नहीं यहाँ पे, यहाँ पे तो आप ख्वार हो रहे हो सीधा सीधा। और फिर अगर आप लॉन्ग लास्टिंग की बात करो, तो इधर तो तुमने वैसे ही मर जाना है 2 दिन में, और वो ज़िंदगी तो हमेशा हमेशा के लिए, वहाँ तो मौत ही तुम्हें नहीं आएगी। क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने मौत को पेश किया जाएगा एक भेड़ की शक्ल में, और फरिश्ते से बोला जाएगा इसको ज़बह कर दो, तो जन्नत के जो लोग हैं वो भी चीख उठेंगे और जहन्नम के भी लोग चीख उठेंगे। जहन्नम के लोग इसलिए चीख रहे हैं कि इसके बाद हमें मौत नहीं आएगी, काश हमें मौत आ जाती इस अजाब से पहले, और जन्नत के लोग इसलिए चीख रहे हैं कि अल्लाहु अकबर अब हमें मौत नहीं आएगी, अब हम हमेशा हमेशा के लिए लाइफ इंजॉय करेंगे, कोई गम नहीं होगा, कोई टेंशन नहीं होगी, कोई बोर्डम नहीं होगा। तो जब आखिरत दोनों एतबार से अच्छी है फिर भी तुम दुनिया को तरजीह दे रहे हो, डजंट मेक सेंस। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे उम्मत की जो इस वक्त के हालात हैं ना, उनके बारे में भी एक हदीस में ये बात इरशाद फरमाई थी। आज हम लोग देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में मुसलमानों के हालात क्या हैं, गज़ा के मुसलमानों के हालात आप देखें, उससे कुछ अर्सा पहले आप कश्मीर के हालात देखें और अभी तक देखते चले जाएँ, उसके बाद आप चाइना में जो वीगर मुस्लिम्स हैं उनके हालात पर ज़रा नज़र दौड़ाएँ, फिर आप देखें सीरिया में क्या होता रहा, अफगानिस्तान में क्या होता रहा, इराक़ में क्या होता रहा, बर्मा में क्या होता रहा, बोस्निया में क्या होता रहा,
तो पिछले कई सालों में आप देखें, 15-20 सालों के अंदर अंदर मुसलमान मुस्तकिल पिसते चले जा रहे हैं। तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों ऐसा है कि जिल्लत और रसवाई हमारा मुकद्दर बना हुआ है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सादा अल्फाज में कि जब तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देना शुरू कर दोगे तब ये होगा तुम्हारे साथ। साहबा ने पूछा क्या होगा या रसूलल्लाह? आपने फरमाया जब पूरी दुनिया की कौमें तुम्हारे पे ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे भूखे दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं तो तुम्हारे दिलों में एक बीमारी आ जाएगी जिसको वाहन कहा जाता है। साहबा ने कहा या रसूलल्लाह ये वाहन क्या होता है? आपने फरमाया हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में भर जाएगी और तुम्हें मौत का डर लग जाएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में व तुहिब्बून अल माल हुब्बन जम्मा कि तुम्हारे दिलों में ना ये माल की मोहब्बत भर गई है कि तुम बस माल जमा करते जाओ समेटते जाओ बस माल, बस ये तुम्हारी प्रायोरिटी बन जाएगी। जब ये होगा तो तुम्हारा जवाल शुरू, तुम जलील और रुसवा होगे, हालांकि तुम तादाद में बहुत ज्यादा होगे लेकिन तुम समुंदर की झाग बराबर होगे, तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं होगी, तुम वेटलेस मुसलमान होगे, लो क्वालिटी के सब स्टैंडर्ड मुसलमान होगे तो तुम्हारे साथ ये मामला होगा, वरना तुम्हारा दुश्मन कभी भी इतना ताकतवर नहीं था कि वह तुम्हारे ऊपर गालिब आ जाता। अगर गालिब वो आ रहा है तो वो ताकतवर नहीं हो गया, तुम कमज़ोर हो गए हो। क्यों कमज़ोर हो? तुमने अल्लाह के दीन को छोड़कर दुनिया को सब कुछ बना लिया। आज का हमारा गॉड विद अ स्मॉल जी पता क्या है? हर वक्त का ना एक गॉड रहा है, हर वक्त का एक गॉड विद अ स्मॉल जी रहा है, वो वक्त के साथ बदलते रहे। हमारा आज का जो गॉड विद अ स्मॉल जी है वो मटीरियलिज्म है। वी आर लिविंग इन अ वर्ल्ड एंड एन एज ऑफ मटीरियलिज्म जहाँ पर पैसा सब कुछ है। आपको पता भी ना होना कि एक बंदा कौन है, क्या करता है, लेकिन पैसे वाला है तो फौरन से लोग उसके फॉलोअर्स बन जाते हैं, लोग उसको लाइक करने लगते हैं, लोग उसको सब्सक्राइब कर देते हैं, लोग बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देते हैं कि भाई इसकी ज़िंदगी को मैंने फॉलो करना है। क्यों फॉलो करना है? क्योंकि देखने में लग रहा है इसके पास पैसा है। कैसे आया है? हलाल आया है, हराम आया है, वो किसी तरह भी करे, बाय हुक और बाय क्रुक, मैं इसका फ़ैन बन गया हूँ। भाई क्यों फ़ैन बनाऊँ? क्योंकि यार पैसा बड़ा है इसके पास। दज्जाल जब आएगा ना उसके पास भी पैसा बड़ा होगा और दज्जाल के पीछे भी फॉलोअर्स बड़े लग जाएंगे, वो तो ज़मीन के सारे खजाने लेके आ जाए। तो अगर आप आजकल के छोटे मोटे इन्फ्लुएंसर से इंप्रेस हो रहे हैं तो जब दज्जाल आएगा तो क्या होगा? वो तो दुनिया के सारे खजाने उठा के लेके आएगा, रोटी का पहाड़ लेके आएगा, माउंटेन ऑफ ब्रेड लेके आएगा, जिसको देना चाहेगा देगा, जिसको नहीं देना चाहेगा नहीं देगा। एक अपने साथ ठंडे पानी का दरिया लेके आएगा, एक आग का दरिया लेकर आएगा। तो उससे तो हम जबरदस्त तरीके से इंप्रेस होंगे अगर आज हम सिर्फ पैसा देख के इंप्रेस हो रहे हैं। रिश्तों की बात भी आती है तो हम सबसे पहले देखते हैं कि जी लड़का कमाता कितना है, अगली बात बाद में होगी। तो ठीक है आपको सिक्योरिटी देखनी चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा सिक्योरिटी ना देखें, लेकिन सिर्फ इसी को देखना ये प्रॉब्लम है। हालांकि हमें कुछ और कहा गया था कि आप दीन देखें, अखलाक देखें, ये बाकी चीज़ें भी देखें, लेकिन आज जो है वो ये लोगों को फिक्र कम होती है कि जी कमाता किस तरह से है, सही तरीके से कमाता है, हलाल कमाता है, हराम कमाता है, ये हमारा गर्ज ही नहीं है। गर्ज ये पैसा होना चाहिए बस। तो आज का ये छोटा सा गॉड बन चुका है और इसी की वजह से आज हमारी जिल्लत और रसवाई जो है वो हमारे मुकद्दर में आ चुकी है। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अब आप सोच रहे होंगे कि भाई अगर इतनी दुनिया ख़राब है तो फिर हम दुनिया के लिए एम्बिशियस होना ही छोड़ दें। इज़ इट बैड टू बी एम्बिशियस? इज़ इट हराम टू बी एम्बिशियस? अगर मैं स्ट्रगल ना करूं, मैं ये ना चाहूं कि मेरे अगर एक दुकान है तो दो हो जाए, मैं इसकी तमन्ना ना करूं, मेरा बिज़नेस अगर सिर्फ अभी पाकिस्तान में है तो मैं इंटरनेशनल एक्सपेंशन छोड़ दूं? नहीं, ऐसा नहीं करें। आप ज़रूर एक्सपेंड करें, आप एम्बिशियस भी हों। माल आपके हाथ में होना चाहिए, आपके दिल में नहीं होना चाहिए। आई होप कि मैं आपको बात समझा सकूँ। एम्बिशियस होने में कोई बुराई नहीं है, बल्कि मैं चाहूँगा कि मुस्लिम उम्मत के अंदर ऐसे ऐसे बिजनेसेस हों जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़े बिजनेसेस हों और इतने बड़े बिजनेसेस हों कि जो मुस्लिम उम्मत को सपोर्ट कर सकें। जैसा कि सैयदना उस्मान इब्न अफ़ान बहुत मालदार आदमी थे, हाथ में माल था दिल में नहीं था। अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत मालदार आदमी थे लेकिन हाथ में माल था दिल में नहीं था। कहा जाता है अगर आज वो हयात होते तो मल्टी ट्रिलियनर होते, मल्टी ट्रिलियनर। ये जितने भी मैंने लोगों के अभी पहले कुछ देर पहले नाम लिए थे ना, अंबानी की नेटवर्थ जो है वो 120 बिलियन डॉलर्स है। अंबानी की, मुकेश अंबानी की नेटवर्थ 120 बिलियन डॉलर्स है। मार्क जकरबर्ग की 300 बिलियन है। इलॉन मस्क की भी तकरीबन 290 टू 300 बिलियन है।
जेफ बेजोस की भी तकरीबन इतनी है, ये सारे 300 बिलियन क्लब है, ये बिल गेट्स और जेफ बेजोस और मार्क जकरबर्ग 290, 280, 300 बिलियन के लगभग इनकी नेटवर्थ है। स्टीव जॉब्स भी इसी रेंज में था। लेकिन अगर सैयदना अब्दुल रहमान इब्न औफ अभी हयात होते तो वो मल्टी ट्रिलियनेयर होते और वाकई में वो इन सारों को अपना नौकर रख सकते थे कि मार्क जकरबर्ग आप तो लगे मेरे घर में खानसामे, 300 बिलियन ये पकड़ो बेटा और चलो चलो सफाई करो, यानी वो कर सकते थे। तो ये नहीं कहा गया कि ओहो ये क्या हो गया इतने अमीर हो गए। आज ये होता ना कि कोई बंदा अगर दीनदार बंदा अमीर हो रहा है तो उस पर भी लोग क्रिटिसिज्म करते हैं। असल बात ये हमें ऐसे लोग चाहिए। मेरे पास कई ऐसे माशाल्लाह बहुत ही अच्छे बिजनेस वाले लोग भी आते हैं मशवरा लेने के लिए कि जी हम अपने बिजनेस को एक्सपैंड कैसे करें, हम जो है क्या करें, वो इस्लामिक प्रैक्टिसेस कौन सी लेके आएं कि हमारा बिजनेस भी प्रॉस्पर करे और हम कोई ऐसा काम ना करें जो खिलाफ शरीयत हो। और आप यकीन करें मैं देखता हूँ कई ऐसे माशाल्लाह बिजनेसमैन जो है ना बिजनेसमैन हैं पाकिस्तान में जिन्होंने अपनी ग्रोथ का एक बहुत बड़ा जो रीज़न डिफाइन किया है वो ये है कि वो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। यानी उनका बिजनेस प्लान के अंदर ये बात है कि हमने 20% प्रॉफिट्स आंखें बंद करके अल्लाह की राह में लगाने, 30% प्रॉफिट्स आंखें बंद करके अल्लाह की राह में लगाने। इतना पैसा क्या करना है हमने यार, ये इतना पैसा अल्लाह की राह में लगाना ही लगाना, और अल्लाह उनको और देता है क्योंकि हदीस में क्या आता है सदका करने से माल कम नहीं होता। और उनको पता है कि हम जितना सदका करेंगे अल्लाह ने और देना है, फिर हम और देंगे अल्लाह और देगा, क्योंकि रिस्क किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। रिस्क हमारी जॉब और फैक्ट्री में नहीं है, रिस्क अल्लाह के हाथ में। अल्लाह देखता है कि भाई मैंने तुझे पकड़ाया ये माल थोड़ी देर के लिए, देखते हैं तो उसके साथ क्या करता है। तो पैसा कमाना मसला नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जहां पे आपने ये बात इरशाद फरमाई, एक शख्स था बड़ा मिस्कीन सा फिर रहा था ना, तो आपने फरमाया कि ये मिस्कीन कौन है? साहब ने कहा या रसूल अल्लाह ये मिस्कीन नहीं है, ये बड़ा अमीर आदमी है। तो आप नाराज हुए इस बात पर कि भाई जब अल्लाह ने किसी को अता फरमाया उस पर नजर आना चाहिए। तो एक है दुनिया से मोहब्बत और उसमें डूब जाना और उसमें गुम हो जाना, ये और चीज़ है। एक चीज़ है अल्लाह ने आपको अता फरमाया आप पे नजर आना चाहिए। खाम खा का फेक तकवा क्यों इख्तियार कर रहे हो? अगर अल्लाह ने दिया तो अल्लाह ताला की नेमतों का इजहार करें, आप शो ऑफ होने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप जो आप नॉर्मल स्टैंडर्ड आपका बनता है वो आप खर्च करें, वरना आप कंजूसी के जो है ना जुमरे में जा रहे हैं, ना खुद अपने पर खर्च कर रहे हैं, ना अपने बच्चों पर, ना अपनी बीवी पर खर्च कर रहे हैं। तो आप इस बात पर नाराज हुए कि अल्लाह ने इसको दिया, इस पर इसके ऊपर नजर क्यों नहीं आ रहा? साहबा ने जब पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब आपने कहा ना कि जिसके अंदर भी राई बराबर भी किबर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, साहबा का पहला सवाल क्या था? आपने कहा या रसूलल्लाह हमें तो अच्छे कपड़े पहनना पसंद है, या रसूलल्लाह हमें तो अच्छे जूते पहनना पसंद है। साहबा कह रहे हैं कि हम अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छे जूते भी पहनते हैं। नबी ने फरमाया ये किबर नहीं है। किबर क्या है? अब ये इंपॉर्टेंट बात है सुनने वाली। आपने कहा दूसरों को अपने से कमतर समझना, और जब हक बात तुम्हारे सामने पेश की जाए उसको झुटला देना। तो किबर क्या है कि आपने अच्छा सूट पहना है और आप कह रहे हो यार ये छोटे लोग हैं, ये देखो ना यार ये डिजाइनर नहीं पहनते, छोटे लोग हैं। ये एटीट्यूड अल्लाह को जहर लगता है, सख्त नापसंद है अल्लाह को ये किबर। और किबर जो है ये अल्लाह की चादर है, और अल्लाह किसी के ऊपर ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि वो तकब्बुर के साथ फिरे, मुतकब्बिर हो जाए। तो किसी को भी ना इस बेसिस पे किसी, आपको अल्लाह ने थोड़ा सा ता फरमा दिया तो दूसरे को नहीं दिया तो आप उसको हकारत की निगाह से देख रहे हो, ये अल्लाह को सख्त नापसंद चीज है। तो सहाबा क्या फरमा रहे हैं कि जी हमें अच्छे कपड़े पहनना पसंद है। इमाम मालिक के बारे में मशहूर है कि वो ना सिर्फ अच्छे कपड़े पहना करते थे बल्कि अच्छे परफ्यूम्स का भी बहुत शौक रखते थे, और ये अच्छे परफ्यूम्स का शौक तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बहुत था। बल्कि मेरे उस्ताद मोहतरम जिनसे मैं तफसीर पढ़ता था, उन्होंने एक दफ़ा कहा कि बेटा परफ्यूम पर खर्चा करना ना सदका होता है। परफ्यूम पर खर्चा करना क्या होता है? सदका होता है। क्योंकि मुझे एक्सपेंसिव परफ्यूम्स पसंद है, तो मैंने कहा शेख मुझे तो बड़ी खुशी हुई ये बात सुन के उनसे। तो कहते हैं सदका इसलिए होता है क्योंकि जब आप परफ्यूम लगाते हो तो फ़ायदा किसको होता है? दूसरों को ज़्यादा होता है। वो आपकी सोबत में बैठते हैं तो वो ज़्यादा महसूस हो रहे होते हैं बजाय आपके। तो कहने का मकसद ये है कि इमाम मालिक क्या करते थे कि अच्छे से अच्छा लिबास पहनते, और अगर कोई घर उनके हदीस पढ़ने आता ना तो अंदर जाते, गुसल करते, सबसे बेस्ट कपड़े पहनते, सबसे अच्छा परफ्यूम लगाते, कमरे में भी बखूर लगा देते, और फिर उसको बुलाता कि अब आओ बैठो अब हम हदीस पढ़ेंगे। तो लोग कभी स्टूडेंट्स पूछते कि शेख ये इतना तकल्लुफ़ करने की क्या ज़रूरत थी? कहते थे बात तकल्लुफ़ की नहीं है, मैं किसकी बात तुम तक पहुंचा रहा हूँ ये देखो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पहुंचाना डिज़र्व करता है कि इसी एहतमाम के साथ उनकी बात बताई जाए। तो इसलिए इस तरह करने में कोई हर्ज नहीं है। अब ये तो रही बात कि जहाँ तक इंसान
दुनिया जो है वो कहाँ तक उसके हाथ में है, उसके दिल में नहीं है। अच्छा, अब आए इस चीज़ की तरफ कि ये जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, उन्होंने दीन का एक इज़्ज़त और वक़ार का तज़किरा भी किया हुआ है कि हमारे यहाँ ऐसे लोग मौजूद हों जो फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत मालदार भी हैं और वो अल्लाह की राह में खर्च करने वाले भी हैं, या किसी भी फील्ड से उनका ताल्लुक है, चाहे वो अच्छे साइंसदान हों लेकिन अल्लाह से डरने वाले हों, ब्यूरोक्रेसी में हों लेकिन अल्लाह से डरने वाले हों, फोर्सेस में हों लेकिन अल्लाह से डरने वाले हों। अल्लाह ताला, यानी जो मैंने एक पूरा पॉडकास्ट भी किया हुआ है मौलवी विद एन एटीट्यूड के नाम से, ये जो मौलवी विद एन एटीट्यूड है ना, ये कैफियत का नाम है। और ये क्या कैफियत है? ये कैफियत ऐसी है कि जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को, जब वो मदीना से मक्का आए ना उमरा करने के लिए, तो मक्का के लोग ये कहते थे कि भाई ये जो मुसलमान यहाँ से गए हैं ना, ये बेचारे बीमार हो गए, क्योंकि वाकई बीमार हो गए थे वहाँ जाके, बीमार हो गए हैं, देखो ना इनको तो बेचारे, ये तो अब लड़ने के काबिल नहीं है, ये तो ऐसे वैसे, यानी उनको ना मुसलमानों को हल्का ले रहे थे वो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि जब तुम वहाँ जाओगे तवाफ़ करने के लिए तो अपना दायां बाजू जो है वो एक्सपोज कर देना। और आज भी जब हम उमरा करते हैं तो मर्द हज़रात अपना दायां बाजू एक्सपोज कर देते हैं, और पहले कुछ चक्कर दौड़ के लगाने। ये क्यों कर रहे हैं भाई? शो मार रहे थे नऊज़ बिल्लाह साहब? नहीं, नबी का हुक्म था कि ताकि काफिर तुम्हें देखें और उनको पता चले कि इस्लाम कमज़ोर नहीं हो गया, इस्लाम का एक वक़ार होना चाहिए, इस्लाम का एक जलाल होना चाहिए, इस्लाम का एक रोब और दबदबा होना चाहिए उन लोगों पर जो आपको देख रहे हैं और जो डिसबिलीवर्स हैं। तो एक मुसलमान के लिए ये नहीं कि बस मुसलमान बिल्कुल ही ऐसे मिस्कीन हुआ है सारा वक्त, नहीं, मुसलमान की अपनी एक पर्सनैलिटी होती है, उसका अपना एक एटीट्यूड होता है, और वो एटीट्यूड ये नहीं होता कि जी वो अपने आप को कुछ समझता है, वो सिर्फ अपने दीन को बहुत बड़ा समझता है कि इस दीन की वजह से मैं हूँ। सैयदना उमर ने क्या कहा था? सैयदना उमर ने कहा था कि ये इस्लाम है, जब वो जरूसलम फतह करने के लिए जा रहे थे ना, जरूसलम के अंदर बगैर किसी जंग के अंदर चले गए, तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि ये याद रखो कि हमें इज्जत इस्लाम से मिली है, और अगर कोई शख्स, कोई मुसलमान इस्लाम के अलावा इज्जत तलाश करेगा, अल्लाह उसको जलील कर देगा। तो अगर हमें इस्लाम के जरिए इज्जत मिली है, अल्हम्दुलिल्लाह, तो एक मुसलमान का सर जो है ना वो फख्र से बुलंद होता है, बजाय इस बात के कि आप अपने दोस्तों में बैठे हुए हैं और नमाज का वक्त आ गया और आपके दोस्त नमाज नहीं पढ़ते, अब आप भी शर्मा रहे हैं कि भाई मैं नमाज पढ़ूं या ना पढ़ूं। मैं जो हूं अब कहूंगा कि भाई मैं नमाज का वक्त हो गया, तो कहेंगे भाई तू मौलवी हो गया बहुत ज़्यादा, बैठ जाओ आराम से, आपको चाहिए आप डंके की चोट पे नमाज पढ़ें। आपका रवैया, आपका एटीट्यूड ऐसा होना चाहिए कि आप कहें जी मैं अल्लाह का बंदा हूं, मैंने नमाज पढ़नी है, बल्कि आपको भी चाहिए आप भी आएं। तो एक मोमिन जो होता है ना, वो पीयर प्रेशर में नहीं आता, वो खुद पीयर प्रेशर क्रिएट कर रहा होता है। ये नहीं होता कि चार बंदे जो हैं उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, वो खुद लोगों को इन्फ्लुएंस करता है, अमर बिल मारूफ करता है, नहीं है मुनकर करता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि जी अपना दायां बाजू एक्सपोज कर दो। वैसे आपको पता है कि मैदान जंग में ना कदम मार मार के चलना, ये ऐन इजाज़त है इस चीज़ की। वैसे आम हालात में आप पाँव नहीं मार सकते, यानी हमें जब बताया गया इबादुर रहमान का, तो वो ज़मीन पर आराम आराम से चलते हैं, लेकिन मैदान जंग में कदम मार मार के चलना ये बिल्कुल ठीक है। क्यों क्यों करते हैं इस तरह के, अगलों के दिल में हैबत तारी हो जाए। सैयदना उमर जो है, वैसे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि दाढ़ियों को उगाने के बारे में और मूछों को हल्का करने के बारे में, लेकिन सैयदना उमर जो है वो जंग की हालत में मूछें इतनी बढ़ा देते थे कि मूछों को बकायदा बल दिया करते थे। अब लोग कहें जी ये क्या हो रहा है, नबी की सुन्नत की इत्तिबा नहीं हो रही? नहीं, ऐसी बात नहीं है। जंग मैदान जंग में यानी लोगों पर रोब और दबदबा डालना ज़्यादा अफजल हो जाता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस्लाम का एक रोब हो, एक पर्सनैलिटी हो, एक दबदबा हो, लोग आपकी शक्ल देख के हैबत में आ जाएं कि यार इनसे लड़ना नहीं है हमने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है जहाँ पर आपने फरमाया कि अगर तुम किसी तंग रस्ते से जा रहे हो और आगे से गैर मुस्लिम आ रहा है, अल्लाह का दुश्मन कोई आ रहा है, तो क्या करो? साइड पर हो जाओ, उसको गुजरने दो, अपने ऊपर से गुजरने दो। आपने कहा उसको साइड पर करो, तुम बीच में से गुजरो, उसको साइड पर लगाओ। तुम्हें पता नहीं है तुम किस दीन को फॉलो कर रहे हो? तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीन को फॉलो कर रहे हो, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हो, तो तुम्हें क्या ज़रूरत है किसी के, वो हमारी ज़ुबान में कहते हैं ना, थले लगने की। तुम प्रॉपर यानी सीना चौड़ा करके गुजरो गली से, उसको को साइड पर हो जाओ तुम। हमारा आजकल उल्टा हिसाब हुआ है, कुफार के आगे ना हम हम्बल सर्वेंट बन जाते हैं। अभी तक वो कॉलोनियल माइंडसेट हमारे दिमाग से नहीं गया। मैं तो जब इंग्लैंड गया, मैंने इनके हालात देखे, फिर ऑस्ट्रेलिया गया मास्टर्स करने के लिए, उनके हालात देखे, मैंने कहा यार इनसे इंप्रेस हो रहे हैं हम लोग। ये वो लोग जो अपनी सड़कों के ऊपर, यानी आप सैटरडे नाइट को देखो, ये अपने क्लबों और पबों और बार्स और डिस्कोस के बाहर लेटे पड़े होते हैं, अपने ही वॉमिट के अंदर शराबें पी पी के वॉमिट की होती है सारी ज़मीन के ऊपर, उसी में जो है ना बेहोश पड़े होते हैं। इनसे इंप्रेस हो रहे हैं आप? खुदा की कसम, घिन आती है इंसान को।
और अपने ऊपर अफसोस होता है कि यार हम इनको फॉलो करते रहे, ये कौन लोग हैं। तो इस्लाम का अपना एक वकार है, इस्लाम की अपनी एक डिग्निटी है, हमारे अपने रोल मॉडल्स हैं, ये हमारे रोल मॉडल नहीं है। तो नबी फरमा रहे हैं अगर तंग गली से गुजरे हो इसको साइड पे करो, खुद तुम बीच में से गुजरो। वैसे आम हालात में हम उनके साथ फेयर ट्रीटमेंट ही करते हैं, हमें ये नहीं कहा कि जी कुफार के साथ, यानी जो आपके आपके फैमिली यानी आपके इर्द गिर्द रहने वाले हैं या एक इस्लामिक स्टेट में कोई बंदा रहता है तो उसके साथ आप बदतमीजी करें, उसके साथ अच्छा सलूक ही होगा। और जूस खुद एडमिट करते हैं कि हमारी जो गोल्डन एज थी वो मुसलमान हुकूमत के अंदर हुई है, अंदलुसिया के अंदर इस्लामिक रूल के अंदर हमारी गोल्डन एज हुई है। इसी तरह से आप देखें कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु जो हैं उनको भी अल्लाह ने क्या शानदार पर्सनैलिटी दी थी, क्या शानदार एटीट्यूड दिया था। एक दफ़ा एक रोमन एम्परर के सामने फेस टू फेस आते हैं, जंग के लिए गए। आप देखें मुसलमान हिजाज से निकले हैं और रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को चैलेंज किया हुआ है। खालिद बिन वलीद जाते हैं जी, रोमन एम्परर वहाँ पर बाहर आता है और उनको बड़े तंज की निगाह से देखता है और कहता है खालिद मुझे तो पता है कि आप लोग यहाँ पर जो है ना सिर्फ थोड़े बहुत पैसे जैसे लेने के लिए आए हैं, तो ऐसा करते हैं हम तुम्हारे सारे फौजियों को ना एक एक दिनार देते हैं, एक एक ऊंट देते हैं, चलो बेटा छुट्टी करो यहाँ से। अब उसको लगा कि भाई कहते हैं यार जंग करने का फ़ायदा नहीं है, मुझे पता तुम लोग यहाँ माले की नीमत लेने आए हो, तो एक एक दिनार पकड़ो, एक एक ऊंट पकड़ो, निकलो यहाँ से। खालिद बिन वलीद का जवाब सुने ज़रा। खालिद बिन वलीद कहते हैं नहीं, आप हमें बिल्कुल गलत समझें, हम वो लोग हैं, हम वो कौम हैं जो खून पीते हैं और हमने सुना है कि रोमन्स का खून जो है वो बहुत मीठा होता है, तो आज रात को हम तुम्हारे खून के ऊपर डिनर करेंगे अपना। अब कोई हमारा यहां पे आज बंदा हो तो वो उनके ऊपर कितने फतवे लगा दे खालिद बिन वलीद पे, कि सबसे पहली बात खालिद बिन वलीद ने क्या कहा, झूठ बोला कि जी हम खून पीते हैं, खून तो हमारे दीन में हराम है। ऊपर से कहा कि जी हमने सुना है कि रूमियों का खून बड़ा मीठा होता है। कहां से सुना है भाई आपने, किसी ने खून पीकर कोई फूड रिव्यू डाला था, अपडेट डाली थी कहीं पे कि जी बड़ा मीठा खून मिल रहा है यहाँ पे, सारे आ जाओ बहुत सस्ते में मिल रहा है, तो ऐसा भी कुछ नहीं था। तो फिर आपने, आपको कैसे ने बताया कि इनका खून मीठा होता है, और फिर आपने कहा कि आज रात तुम्हारे खून पे हम डिनर करेंगे, तो ये भी बात गलत है। कौन सा कोई आपने इनको बंदे मार के खून पीना शुरू कर देना है, हम कोई ड्रैक्यूला तो नहीं है, हम कोई वैम्पायर तो नहीं है कि तुम्हारा खून पियेंगे। लेकिन ये क्या है, मैदान जंग में रोब और दबदबा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, आप हमें गलत समझ रहे हैं। तो एक सेकेंड के लिए भी उसके दिल में ये बात ना बैठ जाए कि मुसलमान जो है ना तुम्हारा माल लेने के लिए आए हैं, हम अल्लाह की रजा के लिए लड़ते हैं, फी सबीलिल्लाह हमारी जंग है, हमारा मसला तुम्हारे से और कुछ भी नहीं है, तुम आज इस्लाम कबूल कर लो तुम हमारे भाई हो, बात ही खत्म। तो वो उनको दिल में ये बात बिठाना चाहते थे कि हमें एक सेकंड के लिए भी अंडर एस्टिमेट ना करना, एक सेकंड के लिए भी तुम्हारे दिल में ये ख्याल ना आए कि मुसलमान किसी और वजह से जिहाद करते हैं। तो ये खालिद बिन वलीद का एटीट्यूड है। आखिर में मैं आपको सलाउद्दीन अयूबी की के बायोग्राफर की बात बताता हूँ। सलाउद्दीन अयूबी ये वो हैं जिन्होंने मस्जिद अक्सा को फतह किया था, दोबारा से उसको आज़ाद किया मुसलमानों के लिए, और इंतहाई ज़बरदस्त आलिम भी थे, मुजाहिद भी थे। और उनके जो बायोग्राफर हैं वो कहते हैं कि एक दफ़ा मैं सलाउद्दीन अयूबी के साथ, और सलाउद्दीन अयूबी के बारे में कहते हैं कि यानी वो भी शौकीन आदमी इस तरह से थे कि घोड़ों का बहुत शौक था उनको, और नए से नया घोड़ा उनके पास होता था, अच्छे से अच्छा जो जंगी घोड़ा ना उनके पास होता था, यानी आजकल के ज़माने की फरारी लैम्बोर्गिनी या कोई भी बेस्ट चीज़ जो जंगी साजो सामान का हिस्सा हो सकती है वो उनके पास होती थी, और उनका आर्मर और उनकी शील्ड और उनकी तलवार भी टॉप नॉच होती थी। लेकिन वो कहते हैं कि ज़्यादा अरसा उनके पास रहती भी नहीं थी, वो कुछ अरसा अपने पास रखते इस्तेमाल में, उसके बाद निकाल देते, उसके बाद रखते निकाल देते, किसी और को गिफ्ट कर देते थे। तो कहते हैं कि मैं सलाउद्दीन अयूबी के साथ एक दफ़ा एक कैंपेन पर था, तो हम इसी तरह बैठे हुए थे, तो सलाउद्दीन अयूबी जो है ना वो ऐसे मिट्टी के साथ खेल रहे थे, ऐसे मिट्टी के साथ खेल रहे थे। तो अपने बायोग्राफर से कहते हैं कि तुम जानते हो दुनिया में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके लिए पैसा और ये मिट्टी बराबर है। तो सलाउद्दीन अयूबी के बायोग्राफर कहते हैं कि जी हाँ मैं जानता हूँ कि कुछ ऐसे लोग होते हैं, लेकिन वो खुद ही आगे एडमिट करते हैं कि खुदा की कसम मैं इस तरह के किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता था जिसके लिए पैसा और मिट्टी बराबर हो सिवाय सलाउद्दीन अयूबी के, कि उस टाइम पे तो मैंने कह दिया हाँ मैं जानता हूँ ऐसे लोग होते हैं, लेकिन कहते हैं खुदा की कसम मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता था जिसके लिए माल और मिट्टी बराबर हो। ये वो लोग हैं
जिनके दिल में माल की मोहब्बत नहीं है। माल अल्लाह ने दिया बहुत है उनको, माल बहुत है, अच्छे से अच्छा घोड़ा भी है, अच्छे से अच्छा ये भी है, अच्छा, लेकिन दिल में नहीं है वो चीज़। है अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कोई मसला नहीं, क्योंकि मेरी नज़र कहाँ है? जन्नत पे है। मेरी नज़र कहाँ है? आखिरत पे है। मेरी नज़र कहाँ है? अल्लाह ताला की रज़ा पर है। ये मेरा टारगेट है, मेरा टारगेट ये नहीं है, मेरा टारगेट वो है। सो इफ़ यू कीप योर आई ऑन द प्राइज, आपकी नज़र अगर प्राइज पे होगी ना, तो फिर ये चीज़ें हों अल्हम्दुलिल्लाह, ना हों कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि जाना मैंने अल्लाह के पास है और वो मेरा हिसाब किताब करेगा कि मैंने ज़िंदगी कैसे गुजारी है। तो मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे दिल से ये हुब्बु दुनिया को निकाल दे और हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाए। जिस तरह ताला फरमाते हैं वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, कि जो ईमान वाले होते हैं वो अल्लाह की मोहब्बत में शदीद होते हैं, कोई चीज़ उनके दिल में ऐसी मोहब्बत नहीं जो अल्लाह की मोहब्बत उनके दिलों में है। अल्लाह ताला हम सबको नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए, अपने नेक बंदों में शामिल करे, अपने अंबिया सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन में, और अल्लाह हमें दुनिया में भी खैर अता फरमाए और आखिरत में जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।